नमस्कार, मैं डॉक्टर पूजा पेंटर हूँ, पीएमओ सिविल हॉस्पिटल अम्बाला कैंट। आजकल का मौसम देखते हुए जहाँ पे ज्यादा गर्मी हो जा रही है, साथ में बरसात भी आ जा रही है, तो इस मौसम में ज्यादातर डेंगू और मलेरिया के होने की संभावना होती है। तो उसको देखते हुए हमारे अस्पताल में हमने सारे व्यवस्था कर ली है, अपने डॉक्टर्स की 24/7 ड्यूटी लगाई है, साथ में सारी दवाइयों को भी उपलब्ध करवा दिया है। अगर ऐसे लक्षण से कोई भी मरीज आ रहा है, उसको अच्छी तरह से उसका चेक कर रहे हैं, उसका लैब टेस्ट करवा रहे हैं और उनको दवाई दे रहे हैं और दाखिल भी कर रहे हैं। लेकिन अभी तक हमारे पास कोई भी कंफर्म डेंगू और मलेरिया का केस नहीं आया है। साथ में जो हमारी टीम्स हैं, फील्ड में हम उनको भेज रहे हैं और उनको फील्ड में जाके वो घर घर में अगर कहीं पानी गमलों में या वाटर कूलर्स में जमा हो गया है, तो लोगों को बता रहे हैं कि पानी उसमें ना जमा होने दें, उनकी सफाई रखें, वहां पे सूखा रखें। नाली या कोई गड्ढों में अगर पानी है तो उसमें कच्चा तेल लोग अपने आप डाल सकते हैं। हमारा डिपार्टमेंट वहां स्प्रे भी कर रहा है, लार्वासाइड एंटी लार्वल दवाइयां भी छिड़क रहा है। लोगों से मैं ये अनुरोध करूंगी कि अगर किसी को बुखार हो या अगर उनको शरीर में दर्द हो या कहीं जब उनके नाक से या जबड़े से खून आने की संभावना लग रही हो, तो अस्पताल में आके अपना चेक करवाएं। डॉक्टर्स यहाँ उनके लिए उपस्थित हैं और उनकी इलाज करेंगे। अपना अपना इलाज से वो स्वस्थ रहेंगे। इससे वातावरण को साफ रखें ताकि वो स्वस्थ रहें और सुरक्षित रहें।